नमस्कार दोस्तों, आपका नया वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। मैं अंकित। आज के जो हमारे कस्टमर हैं नए वीडियो देख के आए थे। हमारा सेकंड वीडियो जो हमने डाला था 15,990 में i7 16,512 के साथ। तो सर आपका नाम जानेंगे पहले। राजू कुमार सर। कहाँ से आए हैं सर? नेपाल। तो सर आपको हमारी शॉप के बारे में कैसा पता चला? मैं यूट्यूब में वीडियो देख रहा था। मैं दिल्ली घूमने आया था बहन के घर पे, तो मैं पता चला पीसी लेना ही था, तो मैं सोचा लैपटॉप वर्ल्ड से पीसी ले लेता हूँ। तो आया तो सब कुछ जेन्युइन लगा, तो मैंने बात किया, देखा अच्छा लगा तो मैं। और दूसरी चीज, आपको जो प्राइस हमने वीडियो में बताया था, आपको प्राइस वही मिला है? जी बिल्कुल है। और कॉन्फ़िगरेशन जो बताई थी वही मिली है? जी सब कुछ है। जैसा कि हमने दिखाया था वीडियो में, आपको माइक्रो ATX सिस्टम, आपका कैबिनेट बताया था, i7 का प्रोसेसर है, 16 GB की रैम, 512 GB SSD NVMe और 4 GB का NVIDIA का ग्राफिक कार्ड है। और इसके साथ पावर सप्लाई जो है 500 वाट का एंटी स्पोर्ट का इसमें हमने लगाया हुआ है। बाकी जो भी है, जो कि हमने इनको साथ में गिफ्ट भी बताया था भैया को। एक कीबोर्ड माउस है गेमिंग का। स्मार्ट वॉच है जो भैया को हमने स्पीकर दिया था बोलने के लिए, ये स्पीकर दिया हुआ है। ये हमने नेकबैंड दिया था वीडियो में बोलने के लिए, ये नेकबैंड है और ये गेमिंग कीबोर्ड। थैंक यू। ठीक है, कैसा फील हो रहा है, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए अच्छी बात। और एक बार आप हमारे पब्लिक को प्राइस बता दीजिए, आपको टोटल कितने का पड़ा ये? 15,990 रुपये जो बताया वो सही। टैक्स पेड GST बिल के साथ। थैंक यू वेरी मच। आपको मुबारक हो। थैंक यू।